નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનો આપની પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ પર આજે આપણે ધોરણ નવના હિન્દી વિષયના પાઠ નંબર છ મેરી બીમારી શ્યામાને લેને લી જેના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન જોશો આપણી આ ચેનલ પર હિન્દી વિષયના બધા જ પાઠના સ્વાધ્યાયના સોલ્યુશનના વિડીયો ઉપલબ્ધ છે જેની લિંક નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં અને ઉપર આ બટનની અંદર મળી જશે तो जो अंदर अपने प्रश्न नंबर एक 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 वाक्य में उत्तर दीजिए नंबर एक सामान्यतः तो लेखक को कौन कौन सी बीमारियां रहती थी तो जब उसे सामान्यतः तो लेखक को जुकाम बुखार खांसी सिर दर्द आदि बीमारियां रहती थी त्यार पी नंबर बे लेखक एलोपैथी का उपचार क्यों नहीं कराते थे तो जब उसे लेखक एलोपैथी का उपचार नहीं कराते थे क्योंकि वह हो महंगा होने के कारण उनकी शक्ति से बाहर था। त्यार जी को मुक्ता प्र... प्रसाद जी ने कौन सा उपचार बताया था तो जवाब से मुक्ता प्रसाद जी ने बचनजी को लुई कोने से पानी के प्रयोग से रोग दूर करने का उपचार बताया त્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર 2 સવિસ્તાર ઉત્તર दीजिए જેની અંદર નંબર 1 લેખક બીમારી મે ભી ક્યો કામ કરતે تھے તો જવાબ હૈ લેખક કે આર્થિક સ્થિતિ achhi નહીં થી ઘર કા ખર્ચ નિકાલને કે લિયે વે સ્કૂલ મે ભડાતે થે ઓર ટ્યુશન કરતે થે આરામ કરને સે વે યે દોનો કામ નહીં કર સકતે થે બિના આ آمدની કે ઘર કેસે ચલતા छोटे भाई साले ग्राम की आमदनी भी अधिक नहीं थी महंगी दवाइयां भी उनके लिए सिर दर्द थी इसीलिए मजबूरी में बचनजी बीमारी में भी काम करते थे त्यार पे जो ये नंबर बे लेखक की बीमारी सुनकर श्यामा काप कर तुरंत क्यों संभल गई तो जवाब उसे डॉक्टर मुखर्जी ने बचनजी को तपेटी क्षय की बीमारी बताई थी पत्नी श्यामा ने सुना तो वे काप उठी उन्होंने उन्होंने पल भर में अनुभव कर लिया कि उनका कापना बच नजी सहन नहीं कर पाएंगे पति का संवेदनशीलता से वे भली भांति परिचित थे वे उन्हें अपनी चिंता से अवगत नहीं कराना चाहती थी इसलिए वे परंत तुरंत संभल गई त्यारछे नंबर त्रन लेखक को ऐसा क्यों लगा कि उन्हें श्यामा के लिए जीने का संघर्ष करना चाहिए तो जो जब बीमारी में लेखक को फर्ज चुकाने की चिंता खाई जा रही थी उन्होंने अपने आप को मरने के लिए छोड़ दिया था लेकिन तभी उन्हें श्यामा का ख्याल आया उन्होंने सोचा कि उन्होंने श्यामा के लिए तो कुछ किया ही नहीं उसके लिए कुछ करने लायक उनकी स्थिति ही नहीं थी अब यदि अपने फर्ज का भार भी उस पर छोड़ जाए तो उनके जैसा अपराधी कौन होगा? यह सोचकर उन्हें लगा कि उन्हें श्यामा के लिए जीने का संघर्ष करना चाहिए त्यारछी नंबर चार बच नजीक की पारिवारिक आर्थिक विपन्नता के बारे में अपने विचार प्रकट कीजिए तो जो पत्नी श्यामा के साथ हरिवंश राय बच्चन जी का जीवन अत्यंत संघर्षमय रहा आय के ठोस साधनों से वे वंचित थे वे स्कूल में पढ़ा पढ़ाते थे ट्यूशन करते थे अपनी किताबों में भी कुछ पैसे मिल जाते थे फिर भी खर्च पूरा नहीं हो पाता था छोटे भाई सालीग्राम का वेतन बहुत कम था बचन जी की बीमारी के बाद तो स्थिति और भी चिंताजनक हो गई महंगी दवाएं खरीदना मुश्किल होगा पिता ने घर बेचकर पुत्र का इलाज कराने की बात की सही समय पर इलाज न मिलने पर श्यामा की मृत्यु हुई इस प्रकार बचन जी की पारिवारिक आर्थिक विपन्नता का दारुण रूप इस संस्मरण में व्यक्त हुआ है त्यारोइ आगड़ प्रश्न नंबर त्र नीचे दिए गए वाक्यों का भाव स्पष्ट कीजिए नंबर एक बीमारी अमीरों की हरम दंगी है गरीबों को उसे अपने पीछे न लगाना चाहिए तो जो ये जब बीमारी अमीरों का हरामीपन है वे बीमारी में काम न करने का बहाना बना लेते हैं ऐसा होने के कारण उनकी यह काम चोरी चल जाती है गरीबों को तो रोज मेहनत करके रोजी रो कमानी पड़ती है वे बीमारी के नाम पर काम नहीं करेंगे तो उनका गुजारा कैसे होगा इसीलिए गरीबों को बीमार होने से बचना चाहिए त्यार नंबर बे काम के पीछे बुखार भागे तो जो ये जब काम न करने वाले को मामूली बुखार भी बहुत तेज लगता है वह उसे दूर करने के लिए दवा लेता है लेकिन मनोबल वाले व्यक्ति साधारण बुखार को कुछ नहीं गिनते बुखार में वे अपने काम में लगे रहते हैं उनका बुखार अपने आप ठीक हो जाता है बच्चे आगे जो प्रश्न नंबर चार शब्द समूह के लिए एक एक शब्द दीजिए नंबर एक जहाँ शरण लिया जा सके तो जवाब त्र शुभ मार्ग पर चलने का आशीर्वाद तो जवाब से पंथा प्रश्न नंबर पांच विरोधी शब्द दीजिए नंबर एक चिकना तो खुरद्रा નંબર બે મધુ તો કટુ નંબર ત્રણ ક્લેશ તો શાંતિ નંબર ચાર વિમુક્ત તો બદ્ધ તો આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો અને દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો ફરી મળીશું આપણે પાઠ નંબર સાતના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે